गाइस, तो मैंने ऑर्डर करी है मीशो से ये टाई डाई प्रिंट ट्राउज़र पैंट जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। इसकी कलर्स बिल्कुल समर वाइब्स दे रहा था मुझे एंड इसकी क्वालिटी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। इसकी साइज़ मैंने 28 ऑर्डर करी है एंड इसका प्राइस मुझे 299 रुपीज़ पर है। सो क्वाइट वेल, इसके प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे ये मटेरियल और ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। और यहाँ पे आप वेस्ट पे इसकी डिज़ाइन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। आप देख सकते हैं पहनने पे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही थी और इसका फ्लेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। एंड प्रोडक्ट लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगी। सब्सक्राइब फॉर मोर गाइज। ओके बाय गाइज, लव यू।